वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम भारत की एरोप्लेन के बारे में जानकारी लेंगे। तो अंडमान और निकोबार बेट पे पोर्ट ब्लियर, यहाँ पर वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। उसके साथ आंध्र प्रदेश, इस राज्य में विशाखापट्टनम एयरपोर्ट स्थित है। उसके बाद आसाम, इस राज्य में लोकप्रिय गोपीनाथ बोरडोली एयर इंटरनेशनल गुवाहाटी में स्थित है। उसके बाद आता है बिहार, इस राज्य में जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि पाटना में स्थित है। उसके बाद छत्तीसगढ़, इस राज्य में रायपुर के यहाँ स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट स्थित है। उसके बाद दमन और दीव, यहाँ पर दीव एयरपोर्ट दीव इस नाम से प्रसिद्ध है। उसी तरह गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट अहमदाबाद यहाँ पर स्थित है। गुजरात सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट अहमदाबाद। उसी तरह जम्मू एंड कश्मीर श्रीनगर एयरपोर्ट सिंगापुर श्रीनगर यहाँ पर स्थित है। उसके बाद झारखंड, जो कि बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची यहाँ पर स्थित है। उसके बाद कर्नाटका में मैंगलोर यहाँ एयरपोर्ट स्थित है। उसके बाद बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट वहाँ पर भी स्थित है। त्रिवंद्रम है केरला में इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। उसी तरह केरला में कोची यहाँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। लक्षद्वीप, जो कि एक खंड है, वहाँ पर अगत्ती एरोड्रोम ये इंटरनेशनल स्थित है। मध्य प्रदेश में राजा भोज एयरपोर्ट इस नाम से प्रसिद्ध है, जो कि भोपाल में है। इंदौर में देवी अहिल्याबाई होलकर इस नाम से इंटरनेशनल हवाई है। उसी तरह मुंबई में छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और महाराष्ट्र में नागपुर, यहाँ डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। मणिपुर, यहाँ पर तुलिहाल एयरपोर्ट, जो कि इम्फाल यहाँ पर स्थित है। मेघालय, यहाँ शिलोंग एयरपोर्ट स्थित है। और उड़ीसा में प्रतीक पटनायक एयरपोर्ट भुवनेश्वर में प्रसिद्ध है। पौडिचेरी, यहाँ पर साई गुरु धाम एयरपोर्ट पंजाब में स्थित है, जो कि अमृतसर यहाँ से हवाई होती है। राजस्थान में जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि
जयपुर में स्थित है। उसी तरह तमिलनाडु में चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। तेलंगाना में, जो कि एक राज्य है, वहाँ पर राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। उत्तराखंड, यहाँ पर जौली ग्रंथ नाम से इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। उत्तर प्रदेश में ताज इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्थित है। वाराणसी एयरपोर्ट यहाँ पर भी है। उसी के साथ साथ वेस्ट बंगाल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कोलकाता में स्थित है। और दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई स्थित है, जो कि न्यू दिल्ली में स्थित है। तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए।